जो जैसे नजर आते हैं वैसे ही अंदर से होते हैं। झूठ और दिखावे की रफ्तार कितनी भी तेज हो, पर मंजिल तक केवल सच ही पहुंचता है। यदि कोई व्यक्ति आपसे जलता है तो उसमें उसकी कोई गलती नहीं है, बल्कि यह तो आपकी काबिलियत है जो उसे जलने पर मजबूर करती है। इसलिए अपनी काबिलियत को बढ़ाओ और जो जितना जलता है उसे और जलाओ। चुगली की धार इतनी तेज होती है कि खून से बने संबंधों को भी काट कर रख देती है। कई लोग आपके जीवन में आते होंगे जो मतलब के लिए आते होंगे, और आपको भी साफ साफ दिख रहा होता है ये सिर्फ मतलब के लिए आए हैं। सर पर जब बड़ी जिम्मेदारी हो तो बहुत हिसाब से रहना पड़ता है और सब कुछ सुनना भी पड़ता है। जब आप बहुत ही जल्दी किसी पर ट्रस्ट कर लेते हैं तो आप